मछली का शिकार करने वाले ने कांटा डाला पानी में और अब मछली ने कांटा निगल लिया, फंस गई। अब वो डोर पकड़ी हुई है और वो इधर से उधर भाग रही है दर्द के मारे। तो वो मछली वाला हंसकर कहता है, शिकारी तू जितना भाग दौड़ कर रहा है कर ले, डोर मेरे हाथ में। मैं जैसे ही डोर को खींचूंगा ना तो आएगी तो मेरे पास, तेरी भाग दौड़ बेकार है। ये समझाने के लिए मिसाल है कि हम कितना ही फुदक लें, कुदकड़े लगा लें, कुछ भी कर लें, हमारी लगाम हमारे रब के पास है। जिस दिन उसने चाहा मर कर ढेर हो जाएंगे, कुछ भी हाथ नहीं आएगा। बस ईमान सलामत रहे। फूफा करना, तकब्बुर करना और बेबाकी और तरह गुनाहों में मतलब खतरा होता है कि अल्लाह ना करे कि ईमान बर्बाद हो जाए। ईमान की फिक्र बंदे को होनी चाहिए। ईमान है तो सब कुछ है, ईमान नहीं तो फिर कुछ भी नहीं। अल्लाह करे कि हम ईमान पर दुनिया से रुखसत आफियत के साथ एक लम्हे के करोड़वें हिस्से के लिए भी ईमान हमसे